सभी को नमस्ते प्रणाम। मैं हूं निशा सिंह और मैं बहुत दिनों बाद आई हूँ लाइव। और आज एक बहुत ही प्यारा सॉन्ग रिलीज़ हुआ है स्पीड रिकॉर्ड भोजपुरी पे खेसारी सर और मेरी आवाज़ में, जिनके राइटर हैं अखिलेश कश्यप जी, मोनू साहू जी और रोशन सिंह जी ने म्यूज़िक दिया है। और बहुत ही प्यारा वीडियो शूट हुआ है जिसमें अमीषा शर्मा ने काम किया, जो मेरी बहुत ही अच्छी दोस्त है। और आप लोग ढेर सारा आशीर्वाद प्यार दे रहे हैं इस गाने को, और हमें उम्मीद है आप लोग और ज़्यादा प्यार देंगे। अभी तो ऑडियो है, वीडियो भी बहुत जल्दी आएगा और बहुत ही धमाकेदार शूट हुआ है, बहुत ही अच्छे से, मतलब बहुत ही प्यारा शूट हुआ है। आप लोग देखिएगा और ढेर सारा आशीर्वाद प्यार दीजिएगा। फिलहाल आप लोग ऑडियो सुनिए और बताइए कैसा लग रहा है।